तो हेलो गाइस, स्वागत है आप लोग का मेरी नई वीडियो में। आज हम बनाने वाले हैं आयरन आर्मर इन चैंपियन एसएमपी। हाँ गाइस, सही सुना आपने, मैं चैंपियन एसएमपी में आयरन आर्मर बनाने वाला हूँ। जिसने भी पहला पार्ट नहीं देखा प्लीज़ जाके देख लो। और गाइस, चैंपियन एसएमपी में रिकॉर्डिंग बंद करने के बाद वॉर हो गई थी यार। मतलब स्वराज तीनों लड़ रहे थे और उसमें मेरे सारा सामान चला गया यार। हाँ सही सुना आपने, मेरा सारा सामान चला गया। और मैंने स्वॉर्ड पिकैक्स एक्स बना ली आयरन से, जो अभी सामान में माइन किया था, थोड़ा बच गया था। फूड मैंने और आयुष और ने थोड़ा ड्यूब माइन कर करके लिया था और फिर से एक वाटर बार। बकेट भी। और मेरे पर मेरा सारा एक्स और सामान चला पिकैक्स गया है, बेड वाटर बकेट वगैरह। बना लिया सिर्फ जितना मेरे है पास मैं ब्लॉक माइन से किया था फूड तो उससे। मैंने और आयुष ने ड्यूब कर दिया था बाकी का फिर आयन तो से एक यार बार। शायद वॉर में तो फंस गाइस, गया। तो चलो आपको इस अगर मज़ा आ रहा है वीडियो तो में हम लाइक बनाने करो वाले यार, प्लीज़ सब्सक्राइब डायमंड करो मतलब और सपोर्ट करो आयरन मुझे। चैंपियन तो गाइस, आगे की वीडियो स्ट्रॉन्ग एंजॉय बनना करो। पड़ेगा। स्वराज अब एसएमपी छोड़ के गई तो चला गया है। मुझे लगता है वापस वो डायमंड आर्मर के साथ ही आएगा, स्ट्रांग होके सबको मारने। इसलिए मुझे पावरफुल बनना पड़ेगा। चलो, तो यहाँ हुई थी वॉर। ये देखो यार स्टोन। मैं ब्रीजिंग करते हुए जा रहा था स्वराज से बचते। ऐसे जा रहा था मैं। चलो, ये क्यों बहुत सही है यार। टॉर्च भी नहीं है वैसे मेरे पास, क्या करूँ। चलो, कोल माइट कर लेते हैं। चलो, 26 इनफ है। क्राफ्टिंग टेबल तक नहीं है यार, देखो गरीबी। मैं थोड़ी बना लेता हूँ, एक स्टैक तो चाहिए ही यार। ओके, इतनी काफ़ी है। चलो, कुछ नहीं था यार यहाँ पर वैसे भी। मैंने क्यों देखी थी यार, अब वो कहाँ होगी मुझे पता नहीं है। चलो यहीं पर भी लेंगे ना। चलो, ओके, यहाँ पे देखते हैं हम। नहीं यार, कोल है लेकिन नहीं चाहिए हमें। ओके भाई, मुझे सावधान रहना पड़ेगा। चलो दूसरी तरफ तो चलते। ये हुआ क्या? हाँ, यहीं से तो आया अभी। भाई मैंने आते वक्त यहाँ पर एक ये देखी थी, मतलब जब दूसरा विलेज है ना, वो वहाँ पे एक रवीन देखी थी, केव आई मीन। चलो वहाँ चलते। यही था ना वो विलेज, इसी डायरेक्शन में। हाँ, बार बार भूल जाता हूँ यार। वैसे भी इसमें कोऑर्डिनेट्स नहीं है।
भाई स्टूपिड क्रीक्स। ओके पिक ले लेता हूँ मेरे पिक। भाई यहाँ पर रख देता हूँ किसकी जगह, मतलब कितना मिला वो पता चल जाएगा। अभी हमारे पास 8 है। यार ओ भाई खुले में आया नहीं। नहीं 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 नहीं, ये आ जा। चलो ये माइन कर लेते। गाइस आपको लगता है, क्या लगता है आपको इस एसएमपी में वॉर होगी या नहीं? अरे भाई एक्सरे सस्ता एक्सरे। यार अब विलेज ढूंढना पड़ेगा ना। हाँ वो रहा। नहीं भाई बेड तक नहीं होगा शायद मेरे पास, इतना डिस्ट्रक्शन हुआ है वॉर में। भाई नहीं आएगा तुम्हारा वो। भाई यहाँ पर कर देता हूँ थोड़ा मोटा फूल। ये तो सही यार, ये केव अच्छी, वहाँ पे एक्सपी क्यूब है। हो जाऊंगा यार लेकिन मैं। चलो ओ वेंचर। भाई क्या जगह हुई है यार ये। भाई मैं माइनिंग तो नहीं करने वाला हूँ क्योंकि यार मिलता नहीं है इसमें माइनिंग पे कुछ, क्राफ्ट्समैन में जितना मेरा एक्सपीरियंस है ज़्यादा मिलता नहीं। भाई यहाँ पर आयरन नहीं मिल रहा ज़्यादा।
साहब वही आ गया, या तो कुछ नहीं है। भाई अब हो गया मैं शायद, क्यों में ओके यहाँ से आया था शायद, यहाँ से आया था, यहाँ तो नहीं है कुछ। ओके अरे भाई ओपी, अरे भाई चलो आयन तो मिल गया है गाइस हमें। वहाँ पर है क्या कुछ? अरे भाई इतनी सी जगह पे आयन मिल गया। चलो तो गाइस हमारे पास आयन हो तो चुका है। रुक जा, क्या कर रहा हूँ यार मैं? चलो अभी ये केव अनएक्सप्लोर्ड है, पूरी तो एक्सप्लोर नहीं की है मैंने। चलो चलते हैं फिर हमारे विलेज में, घर बनाएंगे अगले एपिसोड में, या फिर वॉर सब लोग आएंगे तब देखेंगे। भाई चलो आयन आर्मर के लिए तो आयन हो गया हमारे पास। चलो अब तब तक स्मेल्ट हो रही है, तब मैं शीप दिखती है क्या देखता हूँ, क्योंकि बेड नहीं है हमारे पास। ओके शीप दिख गई है हमें। तो गाइस मेरे दोस्तों के चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो यार, और मैं उनके चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, लिंक मतलब नाम, आप टैप कर लेना सिर्फ उस पर, उनका चैनल पे पहुँच जाओगे आप। चलो चलते। गोल्ड आर्मर ज़्यादा प्रोटेक्शन नहीं देता यार आयरन आर्मर जितना। भाई वहाँ पर ही शीप है यार। शीप तो मिल गए हमें 3, लेकिन सुबह हो गई है। भाई क्रीपर को मारना है तो ऐसे मारो यार, एक ही
एक हिट मारो पीछे आएगा। चलो भाई, पिछले एपिसोड में तो ये भाई स्वराज ने स्वरित कितना मारा यार, और रिकॉर्डिंग बंद करने के बाद भी वॉर और तब भी मार रहा था यार स्वरित को। स्वरित बेचारा छोटा है इसलिए। जैसे गाइस स्वरित स्वराज का भाई है, भाऊ कह सकते हैं। चलो हो भी गया भाई, इसमें सबसे पहले कैसे हो गया? ओके, हो गया है हमारा ये। अब हमारे पास है आयरन, कितना है? 27 है। चलो हेलमेट, लेगिंग्स, बूट्स और चेस्ट प्लेट, हो गया है हमारा आयरन आर्मर तैयार। चलो गाइस, चलो मेरे आउटरो की जगह पे चलता हूँ, जहाँ से इंट्रो किया था वहीं से। ओपी। तो गाइस आज के एपिसोड में मैंने बना लिया है आयरन आर्मर, और मेरे पास 3 आयरन बचा भी है, वो बाद में मैं रख दूंगा अपनी चेस्ट में। तो चलो गाइस आज के लिए इतना ही। लव यू ऑल, बाय बाय, पीस आउट।